नमस्कार मित्रों, जय श्री महाकाल, जय मसानी। कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो मैं आज बताने वाला हूँ एक घरेलू और देसी उपचार, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा लोग डिप्रेशन में रहते हैं। माँ बहनों, भाइयों, दोस्तों, मित्रों, साधकों, सभी को टेंशन रहता है और सिर दर्द की समस्या बनी रहती है। और लाख दवा कराने के बाद, बहुत सारा उपाय प्रयोग करने के बाद भी आपका अगर सिर दर्द नहीं जा रहा है, तो जो मैं एक छोटा सा घरेलू देसी उपचार और देसी नुस्खा बताने वाला हूँ, उससे आपका सिर दर्द, और शायद इंग्लिश तो आती नहीं, माइग्रेन वगैरह कुछ भी कहते हैं, तो चलिए देख लेंगे। तो उसका उपाय है। तो मैं हूँ राहुल सिंह और इस तंत्र मंत्र, एस्ट्रोलॉजिकल और स्पिरिचुअल अध्यात्म के दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो उस देसी उपचार की तरफ बढ़ते हैं। आपको बस बताने वाला हूँ 3 दिन के अंदर, 3 दिन में ही आपका कि कितना भी पुराना जो है कि सर दर्द सही हो जाएगा। तो सर दर्द चाहे कितना भी बड़ा हो, टेंशन हो, अगर आपके दिमाग में या मस्तिष्क में कोई गड़बड़ी नहीं है, नॉर्मली सर दर्द है और लाख दवा के बाद भी नहीं जा रहा है, तो बहुत जल्द चला जाएगा। तो चलिए उस प्रयोग को जानते हैं। उससे पहले मैं बताने वाला हूँ, मेरे चैनल पे तमाम कमेंट्स आप करते हो जिसमें अपना नंबर डाल देते हो, तो उस नंबरों से आप दूर रहें। नंबर ना डालें। अगर आपके नंबर पे किसी व्यक्ति का कॉल जाता है तो उसे अब राहुल सिंह समझ के उससे बात नहीं करिए आप, क्योंकि आप ठगे जा सकते हैं। मैं बार बार बताता हूँ, एक बार और बताया हूँ, अभी भी बता रहा हूँ, उससे पहले कई वीडियो में बताया हूँ। क्योंकि कई बंदे आते हैं, बाबा इस नंबर से, अबे नंबर तो यहाँ का निकला है, वहाँ का निकला है, चलो जाने दो। खैर, अपनी जाए कि अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी नहीं मारना चाहिए। तो चलिए देसी उपचार देखिए। आपको सर दर्द हो जाता है, सर दर्द, एक तो पूरे दिन सर दर्द रहता है पहला, और दूसरा कि सुबह उठते ही जिसे आधा शीशी, अधकपारी, समलबाई या ऐसे कुछ कहते हैं, ठीक है, वैसे दर्द हो जाता है, तो भी कोई टेंशन नहीं। किसी भी प्रकार का आपका दर्द है तो आपको क्या करना है, रात को सोते समय, और हम खर्राटे के लिए बता रहे हैं, रात में दोनों बताएंगे इसमें। रात में सोते हुए किसी को बहुत ज़्यादा खर्राटा आता है, वो भी सही हो जाएगा। नाक बजती है, वो भी सही हो जाएगा। सर दर्द है, वो भी सही हो जाएगा। तो देसी उपचार में देसी गाय का बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, आपको चाहिए देसी उपचार के लिए देसी गाय, और देसी गाय का शुद्ध देसी घी। आपको बस 1 चम्मच देसी गाय का देसी घी मांग लेना है किसी से, 5 रुपए में आ जाएगा, ठीक है। अब आपको घर पे रख देना है। रात को सोते समय 2, 4, 5, 4 बूंद मात्र देसी घी को आग पे हल्का सा गर्म करना है, बिल्कुल हल्का गर्म हो, जिससे आपकी नाक झेल सकती है। इंग्लिश में आप नोज करते हो ना, उस नाक को झेलने के लिए उतनी बस चाहिए। थोड़ा सा गर्म करके लेट जाइए और किसी और से या किसी ड्रॉप से अपने नाक में 2-2 बूंद डालिए। ऐसा आप 11 दिन करिए। आपका सर दर्द तीसरे दिन ही सही हो जाएगा, लेकिन 11 दिन डालेंगे, एकदम माइंड फ्रेश, पता चलेगा कई सालों तक दर्द नहीं होगा आपको सर में। और खर्राटा भी खत्म, नाक बाजने की समस्या, खर्राटा, आधा शीशी, अधकपारी, समलबाई, तमाम चीजें एकदम दूर हो जाएंगी और टेंशन फ्री आप जिएंगे, ठीक है। टेंशन ही नहीं रहेगा। आप कहेंगे कि क्या आपने बताए उपाय, क्या प्रयोग। और इससे बड़े, एक बार मैं वीडियो देख रहा था, उसमें राजीव सर ने भी बताया है इस प्रयोग को, राजीव दीक्षित जी ने भी बताया है। और देसी उपचार तो देसी उपचार होता है, ठीक है। और इसको करिए और फिर कमेंट में बताइए, आपको बहुत लाभ मिलेगा। जय हिंद, जय भारत, जय श्री महाकाल, जय मां मसानी, जय बाबा भगवान राम, जय बाबा कीनाराम। ठीक है मित्रों, फिर मिलेंगे।